वीवो कीबोर्ड साउंड सेटिंग। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के जो कीबोर्ड साउंड है उसको आप कैसे सेट कर सकते हैं। इनेबल करना है या डिसेबल करना है, वो दोस्तों आप कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही शो करके बताने वाला हूँ। ठीक है, किसी को दोस्तों कीबोर्ड में साउंड पसंद है, किसी को नहीं है, तो आपको ऑफ करना है तब भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, साउंड को ऑन करना है तब भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो देखने के बाद आपको पता चलेगा कीबोर्ड साउंड सेटिंग आपको कैसे करना होगा वीवो के फ़ोन के अंदर पे। यदि आपको भी जानना है, वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं, उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम सीधी से मैसेजिंग पर जाते हैं। मैसेजिंग पर जाके न्यू चैट को ओपन करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपका कीबोर्ड ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद यहाँ जो गियर आइकन दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है। गियर आइकन पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर प्रेफरेंस का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं प्रेफरेंसेस, तो उसमें आपको क्लिक करना है। उसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आप स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आइए, साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो ये जो बटन है इसी से आप कंट्रोल कर सकते हैं। आपको साउंड चाहिए तो इसको इनेबल कर दीजिए। इनेबल करने के बाद दोस्तों आपको वॉल्यूम सेट करना है। ठीक है, कितना वॉल्यूम आपको चाहिए वो आप यहाँ पर सेट कीजिए, स्लाइडर की मदद से ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद साउंड ऑन की प्रेस यहाँ पर ऑन हो चुका है। ठीक है, तो यदि दोस्तों आपको साउंड चाहिए ऑन कीजिए, साउंड नहीं चाहिए इसको बंद कर दीजिए। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों आप कीबोर्ड का साउंड सेटिंग कर सकते हैं। यदि आपको इनेबल करना है तब भी ये प्रोसेस को आप फॉलो कर सकते हैं। यदि आपको बंद कर देना है तब भी इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपको कीबोर्ड सेटिंग करना है तो आप जो है इसी के थ्रू कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सभी वीवो का जो कीबोर्ड होते हैं वो सेम ही होते हैं, गूगल जीबोर्ड। ठीक है, गूगल कीबोर्ड होते हैं, तो सभी तरह का जो सेटिंग है वो सेम ही आपको मिलेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों जाके साउंड को ऑफ कर लीजिए कीबोर्ड का। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।